हाय व्यूअर्स, नेशनल पीसी की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। वेलकम बैक नहीं बोला आज क्योंकि नया चीज़ लेके आए हैं। बहुत भारी है, इतना भारी तो नहीं है। ये है लॉजिटेक की G613। 13 पे मत जाइए, बहुत ही गुनी है और बहुत ही प्रीमियम कैटेगरी के वायरलेस कीबोर्ड है। चलिए देखते हैं इसमें नया क्या है और क्या क्या इसमें हमारा ज़िंदगी सुधारने वाला है। सो व्यूअर्स, नया कुछ नहीं है मगर बहुत कुछ है। क्या है तो 200 रुपये के कीबोर्ड और एक मैकेनिकल कीबोर्ड में फ़र्क क्या है। तो शाम तक रात तक चलना है तो 200 रुपये कीबोर्ड की मुबारक, मगर लाइव भर चलना है तो कीबोर्ड मैकेनिकल पे ही आना है आपको। सो ये जो मैकेनिकल कीबोर्ड है ना, इसमें नया क्या है ना, वही जानना है। देखिए, हर जगह में जब भी मैकेनिकल कीबोर्ड की बात आती है तो दिमाग में आता है यार ये तो ज़िंदगी भर चलेगा, तो पीछे क्या वही वायर बांध के ही चलाएंगे? नहीं सर, नया आ गया है लॉजिटेक का। इसमें क्या है, कोई वायर नहीं है, वायरलेस है, बैटरी 18 महीने तक चलेगा, लगाइए भूल जाइए। तो कीबोर्ड फुल्ली आपका जो मैकेनिकल कीबोर्ड है उसका खासियत वही होता है कि इसमें जो की होता है वो मेम्ब्रेन नहीं होता। थोड़ा सा मतलब साइंटिफिक बता दूं तो मेम्ब्रेन नहीं होता। तो मेम्ब्रेन का मतलब क्या है, प्लास्टिक वाला 2 सीट होता है, उसमें ऊपर आप उंगली से प्रेस करते हैं तो वो मेम्ब्रेन थोड़ा चिपक जाता है और वो की तरह यूज़ होता है। बट इसमें क्या है, फुल्ली मैकेनिकल है। जैसे हम लोग लाइट का स्विच देते हैं ना, पुराना वाला कट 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 करने वाला, तो उस टाइप का मैकेनिज्म है, थोड़ा सा अलग है। कीबोर्ड के लिए स्पेशली डिज़ाइन किया हुआ है, टैक्टिकल कीबोर्ड बोलते हैं। और इसमें तो बहुत एडवांस वाला है, एडवांस वाला मतलब रोमर जी टैक्टिकल बोलते हैं, टैक्टाइल सॉरी, तो रोमर जी टैक्टाइल बोलते हैं। और इसमें क्या है, ये नया तरह का डिज़ाइन है, 25% फास्टर है पहले वाला, मतलब इसका जो प्रीवियस वर्जन था उससे। मगर उसमें आपका फ़ायदा क्या है, आपका फ़ायदा ये है भाई लाइफ लॉन्ग चलेगा। जब भी आप प्रेस करते रहिए, बच्चे ऐसे हथौड़ा से भी मारे ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है मतलब बात की बात है, हथौड़ा से तो नहीं मारेंगे, तो जो भी है। मगर इसमें खासियत ये है कि भाई लॉजिटेक में हमेशा प्रीमियम क्वालिटी का मिलता है। कीबोर्ड का जो भारी है, मैं पहले ही बता रहा था ना, बहुत भारी है भाई। ये एकदम पूरा मैकेनिकल, मतलब अंदर में पूरा मेटल से बना हुआ है सब कुछ, सारा इसका बोर्ड वगैरह, इसका जो अंदर वाला जो मैकेनिज्म है, स्प्रिंग्स वगैरह है, सारा मैकेनिकल है और मेटल से बना हुआ है। तो इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि ये आपका वायरलेस में चलेगा, ब्लूटूथ के साथ भी जुड़ जाएगा। और इसमें लाइटनिंग बोलते हैं, लाइट स्पीड बोलते हैं, ये लिखा हुआ है इसमें, देखिए लाइट स्पीड बोलते हैं। बट इस लाइट स्पीड है क्या, लाइट स्पीड ये है कि जो हम लोग का वायरलेस ऑलरेडी है, जैसे कि हर मदरबोर्ड पे, इसमें भी जैसे मान लीजिए मदरबोर्ड पे या फिर हम लोग का अभी जो डेस्कटॉप वगैरह या फिर लैपटॉप वगैरह, इसको सब में आपका वाईफाई है, तो ये वाईफाई लाइटिंग स्पीड के साथ जुड़ जाएगा। इसमें आपका फ़ायदा ये होगा, मतलब हम लोग तो नॉर्मली जो हम लोग ऑफिस का काम करते हैं या फिर कोई भी मतलब पिक्चर वगैरह एडिट करते हैं, तो ये सब में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। वहाँ फ़र्क उन लोगों का पड़ेगा जो गेम की प्यासी है सॉरी, तो जो गेम बहुत ज़्यादा खेलते हैं ना, उनको बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा। क्योंकि गेम में क्या होता है, लैगिंग होता है। अगर कीबोर्ड वायरलेस है और उसमें आप अगर कोई की को अगर प्रेस कर रहे हैं तो वो एक लैगिंग पीरियड होता है, रिस्पॉन्स करने के जो टाइम होता है वो थोड़ा सा लैग कर जाता है। मगर इसमें 1 मिलीसेकेंड का रिस्पॉन्स टाइम है, तो बहुत ही मतलब एकदम अच्छी तरह का, मतलब आप कोई लैगिंग नहीं मिलेगा आपको। आप जब भी प्रेस करेंगे वो अचानक मतलब 1 मिलीसेकेंड में अंदर आपका रिस्पॉन्स टाइम मिलेगा। तो बहुत ही अच्छा है गेमर्स के लिए ये कीबोर्ड, और गेमर्स के लिए और ज़्यादा रिकमेंड करेंगे इसलिए क्योंकि ये मैकेनिकल है, तो आपका की खराब होने का कोई चांसेस नहीं है। और इसमें आपका 6 अलग अलग मैकेनिकल यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको जब अनबॉक्सिंग करेंगे देखेंगे तो इसमें अलग अलग 6 अलग अलग यहाँ पे की दिए गए हैं। लेफ्ट साइड में 6 G1 G2 G3 करके, तो इसको आप कस्टमाइज कर सकते हैं। मान लीजिए कोई एक कस्टमाइज की को आप स्पेशल कोई कंट्रोल, गेम का कंट्रोल देना चाहते हैं या फिर ऑफिस का कोई कंट्रोल देना चाहते हैं, या फिर जैसे कि हम लोग करते हैं ना, मतलब ऑल्ट F को दबाते हैं, मतलब उसको बंद करने के लिए कोई भी विंडो को, अचानक विंडो, तो इसमें आप प्री प्रोसेसिंग मतलब इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। दबाइए, बस खत्म। सो अभी देखते हैं, इसमें देखते हैं अंदर में क्या क्या है, इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और देख लेते हैं कितना सुंदर ब्यूटी। चलो, ओ भाई इसमें तो मेरा 1 किलो वज़न कम कर दिया यार। चलो यार, इसको काटते हैं, देखते हैं क्या है। तो ये हो गया। ओह चलो, ब्लैक पैकेजिंग बहुत सुंदर है। अरे वाह, ये देखो मेन यूनिट ये है, ग्रे के साथ कॉम्बिनेशन, ब्लैक ब्यूटी। अरे क्या है, अच्छा मैनुअल,
ये हो गया कीबोर्ड और कुछ सामान दिया हुआ है यहाँ पे, क्या क्या है देख ले। अरे ये तो है स्टैंड, देखो ये बहुत अच्छा चीज़ है, दिखाते हैं इसमें क्या है। और इसमें केबल्स होगा कुछ, हाँ ये केबल्स है, USB एक्सटेंशन, हाँ। और ये कुछ मैनुअल्स है, सेफ्टी गाइड्स, चलो ज़रूरत नहीं है जो कभी नहीं पढ़ते। तो ये हो गया। अभी मेन यूनिट देख लेते हैं क्या है। अरे वाह, ऐसा तो मन नहीं कर रहा है मेरा चले फिर भी देखते हैं। ये खोल लिया हम लोगों ने, आजा। ये देखिए आपका यहाँ पे बैटरी लगेगा, बैटरी का देखिए दिया हुआ है, बैटरी दिखा देता हूँ एक बार। ये देखिए बैटरी लगा हुआ है, बस इसको ओपन कर देने से ही हो जाएगा। और इसका डोंगल है आपका वाईफाई के लिए, लाइट स्पीड जो बोल रहा था मैं। और ये लिखिए इसका दोनों तरफ का पहिया है ऊपर के रखने के लिए। और ये देखिए आर्म रेस्ट, बहुत ही सुंदर। और कीबोर्ड, आहा, इसमें सुकून मिलता है। ये देखिए यहाँ पे आपका गेम मोड ऑन ऑफ करने के लिए जो मैं बता रहा था 1 मिलीसेकंड का। और ये वाईफाई ब्लूटूथ ऑन ऑफ करने के लिए सारा यहाँ पे शॉर्टकट। और जो मेन जो है शॉर्टकट, ये 6 बटन, कुछ भी प्रोग्राम कर सकते हैं, कोई भी प्रोग्राम चला सकते हैं। और देखिए कितना अच्छा आवाज़ है, वो गवर्नमेंट वाला नहीं है आवाज़। तो गवर्नमेंट वाला आवाज़ आता है ना, वो पुराना वाला जो क्या कंपनी था, एक TVS, हाँ TVS, यस, उसके जैसा नहीं है। रात का नींद आराम नहीं होगा काम करने से। दोस्त का कंप्लेन रहता है कभी कभी। चलिए इसको अभी हम लोग इसको ओपन कर देते हैं, इसको पावर ऑन करते हैं। डोंगल अभी खोलते नहीं है क्योंकि अभी हम लोगों का कुछ लगाना नहीं है। तो ये आप यूज़ कर सकते हैं, डोंगल नहीं भी कर सकते हैं। ब्लूटूथ के साथ कनेक्टिविटी हो जाता है। और ये बहुत ही अच्छा चीज़ है भाई। फ़ोन वोन कुछ है नहीं है भाई। इसमें पैड रखने के लिए कोई आईपैड रख दिया, कोई दूसरा कोई कंपनी का पैड रख दिया, मोबाइल रख दिया, उसके साथ कनेक्शन के लिए बहुत ही खूबसूरत है। देखिए, है ना मज़ेदार चीज़, लॉजिटेक का लोगो। और ये देखिए अभी बैटरी का लाइट जल रहा है, मतलब बैटरी बहुत अच्छा है। कैप्स लॉक, नाम लॉक, आपका कैप्स लॉक ऑन करेंगे तो कैप्स लॉक का लाइट, ये सारा बहुत ही लाइट कम है इसमें। और ये अगर फ़ोन वोन रखना है तो ऐसे रख सकते हैं, रख के टाइप करना है तो बढ़िया है ना। अच्छा है यार, मुझे तो अच्छा लगा, बहुत बहुत ही सुंदर है। ये है ऑन ऑफ के लिए आपका, ये देखिए ये ऑन ऑफ के लिए। तो भाई नया हो गया। अब प्रीमियम क्वालिटी चीज़ दिखाने के लिए थोड़ा सा सपोर्ट की ज़रूरत है आप लोगों की। सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर करना ना भूलिए, बेल आइकन को भी दबाइए। और बेस्ट डील लेना है ना तो नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन में ज़रूर जाइए। और मिलते हैं नया वीडियो में नया प्रोडक्ट के साथ।